बात करते हैं बेनाडिल कफ साइरप के बारे में। डाइफेनहाइड्रामिन हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम साइट्रेट कॉम्बिनेशन होता है। कफ की खांसी के लिए बेस्ट सस्पेंशन है, बेस्ट रिजल्ट मिलते हैं। इसका यूज अपने डॉक्टर की सलाह से कर सकते हैं। वैसे इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन इसे पीने के बाद हल्की नींद आती है, तो ड्राइविंग ना करें। हेवी मशीनरी यूज कर रहे हैं तो ना करें। प्रेगनेंसी के दौरान इसका यूज बिल्कुल नहीं करना है, अपने डॉक्टर की सलाह से करना है। इसका रेट देखा जाए 141 ₹141 प्रेजेंट टाइम पे।